आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप में रिंगटोन का साउंड नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए, फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे ये DND आएगा, DND पे क्लिक करिए। अगर ये ऑन है तो इसे बंद करिए। अब बैक आइए, साउंड मोड पे क्लिक करिए। अगर आपका साइलेंट मोड सेलेक्ट है तो इस पर क्लिक करिए, रिंगिंग सेलेक्ट करिए और बैक आइए। अब नीचे ऐप्स पे क्लिक करिए, ऐप मैनेजमेंट आएगा, इस पर क्लिक करिए। फ़ोन के सारे ऐप आएंगे तो अब नीचे आइए, नीचे आएंगे तो आपके फ़ोन में व्हाट्सएप आएगा, तो यहाँ पे आप ये व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। अब मैनेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए, ऊपर ये शो नोटिफिकेशन अलाउ नोटिफिकेशन बंद है तो इसे ऑन करिए। अब नीचे ये रिंगटोन वाइब्रेट आएगा, ये दोनों बंद है तो इन दोनों को ऑन करिए। अब अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन करिए, ऊपर राइट में 3 डॉट पे क्लिक करिए, सेटिंग पे क्लिक करिए, नीचे नोटिफिकेशंस पे क्लिक करिए, ऊपर राइट में 3 डॉट पे क्लिक करिए। अब ये रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पे क्लिक करिए, नीचे रीसेट पे क्लिक करिए। तो ये सेटिंग्स अब अप्लाई होने के बाद चेक करिए व्हाट्सएप कॉल रिंगटोन का साउंड आ रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।